अस्सलाम वालेकुम। नूर की किचन में आप सबको खुश आमदीद। कैसे हैं आप लोग? हमारी अल्लाह पाक से बहुत सारी दुआएं हैं कि आप सब अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ खुश हों, अल्लाह की हिफाजत में हों। अल्लाह हमारे आपके रिस्क में पनाह बरकत दे और हमें हमेशा अपने ज़ुमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। झटपट रेसिपी की तरफ आ जाते हैं। आज हम लेकर आए आपके लिए बहुत बच्चों के फेवरेट, बिल्कुल हम बनाने वाले हैं पिज़्ज़ा ब्रेड। पिज़्ज़ा बच्चों को बेइंतहा पसंद है। शायद ही कोई बच्चा हो जो पिज़्ज़ा ना खाना चाहता हो या उसकी फेवरेट डिश पिज़्ज़ा ना हो। लेकिन पिज़्ज़ा बनाना थोड़ा सा एक टाइम तलब काम है। उसकी डो तैयार करना, उसको राइस करना, तो हमने सोचा ये झटपट कैसे बनाया जाए। तो चलें ब्रेड के साथ ट्राई करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये हमने एक पैन रखा है, उसमें तकरीबन 2 टेबलस्पून के करीब ऑयल रखा है। ऑयल को हम हल्का गरम करेंगे। आप देखिएगा कि कैसे हम मिनटों में ब्रेड पिज़्ज़ा बनाएंगे, सिर्फ चंद चीज़ों के साथ। सारी चीज़ें हमारे घर में अवेलेबल होंगी, हमने कुछ परचेज़ नहीं करना है और बहुत ही मज़ेदार सा हम गर्मा गर्म ब्रेड पिज़्ज़ा रेडी करने वाले हैं। तो ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें तकरीबन हमारे पास ये देखिए चॉप गार्लिक है, यानी कि कुटा हुआ लहसुन है, चॉप किया हुआ 1 खाने का चम्मच होगा। ये हम इसमें शामिल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें पिसा हुआ भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश गार्लिक, चॉप गार्लिक बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, तो अगर कर सके तो चॉप भी शामिल कीजिएगा। लहसुन को हमने 1 से 1 मिनट फ्राई कर लेना है, ताकि ऑयल के साथ बहुत अच्छी जो खुशबू आने लग जाए और लहसुन का कलर हल्का सा चेंज हो जाए। तो जैसे ही लहसुन का कलर चेंज होगा, ये हमारे पास बोनलेस चिकन है, इसको हमने यूँ क्यूब्स में कट किया हुआ है। क्यूब्स में कट करके रखा हुआ है। ये तकरीबन 1 प्याला चिकन होगा। हमने स्टैंडर में रखा हुआ है ताकि एक्सेस वाटर जो है इसका सारा का सारा ये बाहर निकल जाए, इसके अंदर ना रहे, और चिकन के अंदर ताकि किसी किस्म की कोई हीक ना आए। जब हम कुक करें तो बहुत अच्छी से हमारी चिकन बनकर रेडी हो। तो ये देखें गार्लिक हमारा रेडी हो चुका है। इसे हमें तकरीबन 1 मिनट हो गया फ्राई करते हुए। अब हम ये चिकन इसमें शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चिकन शामिल करके हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे गार्लिक, ऑयल और चिकन को चलाते हुए जब तक पकाना है जब तक हमारे चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाता है। तो जैसे ही चिकन का कलर चेंज होगा, हम इसमें अपने ड्राई स्पाइसेस शामिल करेंगे। चिकन को ऑयल और गार्लिक के साथ हमने बहुत अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। देखिए कलर चेंज हो चुका है और चिकन भी तकरीबन हाफ डन हो गई है, क्योंकि एक तो ये बोनलेस थी, फिर ये क्यूब्स में कटी हुई है, यानी कि छोटे पीसेज में। अब हम इसमें ड्राई स्पाइसेस शामिल कर देते हैं। ड्राई स्पाइसेस में हमारे पास है 1/2 टीस्पून, यानी कि आधा चाय का चम्मच हमारे पास ये है सुर्ख पिसी हुई मिर्च है। 1/4 टीस्पून हमारे पास गरम मसाला पाउडर है। 1/2 टीस्पून हमारे पास धनिया पाउडर है। 1/2 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1/2 टीस्पून हमारे पास नमक और 2 पिंच हमारे पास हल्दी है। ये सारी चीज़ें हम इसमें शामिल कर देते हैं। अच्छे से इसको मिक्स करते हैं। इस स्टेज पे हम शामिल करेंगे तकरीबन 1 से 2 टेबलस्पून के करीब पानी, ताकि मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाए। इसे 1 से 2 मिनट हमने मसालों के साथ पका लेना है। मीडियम टू लो हीट पर इसे हमने मसाले के साथ अच्छे से चिकन को कुक कर लेना है। देखिए चिकन मसालों के साथ अच्छे से पक गई है। अब ये हमारे पास तकरीबन मीडियम साइज़ की एक प्याज है, जिसको हमने बिल्कुल सिंपल स्लाइस किया हुआ है, ये हम शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडियम साइज़ का ही एक शिमला मिर्च हमने लिया है, इसे भी इस तरह स्लाइस कर लिया है, इसे शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्हें हमने बगैर कवर किए चलाते हुए 1 से 2 मिनट पका लेना है। इसको बिल्कुल हमने चलाना नहीं है, इस तरह ही पकाएंगे। और साथ ही शामिल करेंगे हम बिल्कुल 1/4 टीस्पून के बराबर कुटी हुई मिर्च। बस अब इसे 1 से 2 मिनट हम इसे मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए कुक करेंगे। उसके बाद फ्लेम को ऑफ करके इसे ठंडा होने रख देंगे और फिर नेक्स्ट स्टेप की तरफ आ जाएंगे। इसका मॉइस्चराइज जो है वो बिल्कुल ड्राई हो चुका है, इसे मज़ीद कुकिंग की ज़रूरत नहीं है। फ्लेम को करते हैं ऑफ
इसे हटाते हैं फ्लेम से और इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं और अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ आ जाते हैं कि किस तरह से मज़ेदार सा हमने ब्रेड पिज़्ज़ा झटपट में रेडी करना है। चिकन हमारा बनके बिल्कुल रेडी है। देखें, ये देखने में ही कितना ज़्यादा यम्मी सा लग रहा है। तो उसको हम रखते हैं एक साइड और ये हमने एक पैन जो है ऐसे रख दिया है चूल्हे पर और इस पर अपने यहाँ करना ये है कि अब इसको पैन को हमने ग्रीस करना है। ब्रश की मदद से, ऑयल से करें ग्रीस, घी से करें, बटर से करें, जैसे आपको सही लगे इसको अच्छी तरह से हमने ग्रीस करना है। एक्सेस ऑयल, एक्सेस घी जो है इसको हम निकाल लेते हैं। ये बहुत अच्छा से हमने ग्रीस किया है। इसको हल्का सा गर्म होने देते हैं। ये अच्छा गर्म हो गया है। अब हमें करना क्या है कि इसे, ये हमारे पास 2-10 स्लाइस है, ब्रेड स्लाइस सिंपल जो हम यूज़ करते हैं, इसे हमने इस तरह से रखना है। थोड़ा थोड़ा हमने इसमें पिज़्ज़ा सॉस डालना है। ये देखें, तकरीबन हमारे पास ये हाफ से 1 टी स्पून के करीब जो है पिज़्ज़ा सॉस है। ऐसे हमें ज़्यादा नहीं डालना है। थोड़ा सा हम केचप यूज़ करेंगे तो 1 टीस्पून के करीब हमने इसमें पिज़्ज़ा सॉस अच्छी तरह से इवनली कॉर्नर्स तक के पूरा फैला के डालना है और 1 टीस्पून के करीब ही हम इसमें केचप यूज़ करेंगे। दोनों चीज़ें इक्वल क्वांटिटी में डालेंगे। इनमें से किसी भी चीज़ को आप स्किप कर सकते हैं और किसी भी चीज़ की क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं, लेकिन स्लाइस के हिसाब से ये क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। चीज़ों की ज़्यादती भी बाज़ औक़ात आपके खाने के जायके को ख़राब कर देती है। तो बस ये हो गया। और 1-1 टीस्पून हमने इसमें पिज़्ज़ा सॉस शामिल किया है। अब 1-1 टीस्पून के करीब हम इसमें केचप शामिल करने वाले हैं। बस ये हो गया। केचप को भी हमने इस तरह से इवनली पूरे में फैला देना है। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो पे रखना है। केचप भी अच्छी तरह से इवनली हो गया है। अब हमने करना क्या है कि जो हमने चिकन की स्टफिंग रेडी करके रखी हुई है इसको अच्छे से इसके ऊपर डालना है। थोड़ा सा तहम्मुल वाला काम है, जल्दबाजी ना करें तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट आएगा इंशाल्लाह। जितनी क्वांटिटी में चाहें डाल सकते हैं आप, लेकिन जितनी रिक्वायरमेंट है उतना डालें तो ज़्यादा अच्छी बात है। प्याज और शिमला मिर्च को ओवर कुक बिल्कुल मत कीजिएगा, ये आपके पिज़्ज़े के टेस्ट को बिल्कुल ख़राब कर देंगे। तो बस इतना काफ़ी है, ठीक है। अब हमने इसमें डालना है, ये हमारे पास ड्राई ऑरिगेनो है। थोड़ा थोड़ा सा इसके ऊपर हम हल्का हल्का से इस तरह से स्प्रिंकल करेंगे और इसी तरह हमने कुटी हुई मिर्च को भी इस तरह से स्प्रिंकल करना है, जस्ट 1 पिंच। फ्रेश कुटी हुई मिर्च हो तो बहुत ही अच्छा है, ये टेस्ट को बहुत ज़्यादा एनहांस करती है पिज़्ज़े के। तो आपने जब भी पिज़्ज़ा ऑर्डर किया होगा देखा होगा उसके ऊपर से कुटी हुई मिर्च को ज़रूर स्प्रिंकल करते हैं। साथ मेन चीज़ डालते हैं हम, जिसके बगैर पिज़्ज़ा अधूरा है बिल्कुल। ये हमारे पास मोज़रेला चीज़ है जिसको हमने ग्रेट करके रखा हुआ है। चीज़ आपकी अपनी चॉइस है। बहुत सारे लोग चीज़ को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं और कुछ लोग जस्ट टेस्ट के लिए ही यूज़ करते हैं। तो आपको जितना चाहिए आप चीज़ इस पर स्प्रिंकल करिए, डालिए, स्प्रेड कीजिए। कवर कितना चाहें कवर करें, थोड़ा सा डालना चाहें थोड़ा सा डालें। तो जिस तरह आपको अच्छा लगे उस तरह से चीज़ का इस्तेमाल कीजिए। ये हमारे पास ब्लैक ऑलिव्स है, काले जैतून आपके पास है ज़रूर डालिए, पसंद है आपकी फैमिली को तो, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। इसके बगैर भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनने वाला है ये। तो चूँकि हमारे पास अवेलेबल है तो इसलिए हमने कुछ स्लाइस इसमें शामिल कर देने हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस इतने काफ़ी हैं। अब करना ये है कि हमने इसको इसी फ्लेम पर कवर करना है। इसी फ्लेम पे हमने इसको कवर लगाना है और कवर लगा के चीज़ के मेल्ट होने तक के हमने इसे कुक होने देना है। तो जैसे ही हमारा चीज़ मेल्ट होगा हम दिखाएंगे कि हमारा पिज़्ज़ा ब्रेड बनकर कैसा रेडी हुआ है। तो इसके मेल्ट होने का इंतज़ार करते हैं। अब हम खोल के चेक कर लेते हैं। हमें
तकरीबन 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर कवर करके से हमने मेल्ट होने तक के लिए छोड़ दिया था। बाकी ये 100% कुक था, सिर्फ हमने चीज़ को मेल्ट करना था। तो कवर हटा के चेक करते हैं। ज़बरदस्त, सुभान अल्लाह। देखें कितना अच्छा हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बनकर रेडी हुआ है। तो बस अब इसको हमने मज़ीद कुक नहीं करना है, इसको हम डिश आउट करते हैं और डिश आउट करके आपको दिखाते हैं कि कितना ज़बरदस्त सा ब्रेड पिज़्ज़ा बना के हमने रेडी किया हुआ है। देखिए कितना ज़बरदस्त सा ब्रेड पिज़्ज़ा बना के हमने मिनटों में रेडी कर लिया है। तो अपने घर में आप ज़रूर इस डिश को ट्राई कीजिए। इंशाल्लाह आपको और ख़ास तौर पे आपके घर के जो छोटे बच्चे हैं उन्हें बहुत ज़्यादा ये डिश पसंद आने वाली है। नेक्स्ट टाइम फरमाइशें करेंगे बच्चे आपसे, तो इस डिश को ट्राई कीजिए। पसंद आए तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। और अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। खुश रहिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। दुआओं में मुझे और मेरी पूरी फैमिली को बहुत ज़्यादा याद रखें। इंशाल्लाह इसी तरह की एक बहुत ही यमी डिश के साथ फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।